એક જ વિનંતી છે કે તમે જે પગલાં લઈ રહ્યા છો જે કડક પગલાં લઈ રહ્યા છો એ વધુ અસરદારક વધુ કડક પગલાં આપ લઈ રહ્યા છો એના માટે અમે તમારી સાથે છીએ અને સાથે સાથે પાકિસ્તાનનો તો જે આપણે ઉપાય કરવાના છે કરીશું જ અમને એના માટે તમારા પર વિશ્વાસ છે પરંતુ જે દેશમાં છુપાયેલા જયચંદો છે એનો પણ આપ જરૂરથી ઉપાય કરશો એ જ આપણી પાસે અપેક્ષા છે આભાર मैं वेसु वेलफेयर एसोसिएशन का प्रेसिडेंट के दायित्व पर हूं और ये जो विरोध हो रहा है वो जो पहलगाव के अंदर हिंदू भाइयों की जो नर्सेस हत्या हुई है उसके विरोध में ये विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है मेरा नाम कैलाश लोहिया है भारत सरकार ने जो सिंधु नदी का पानी रोका है वो बहुत सही किया है उसकी वजह से उनकी कमर टूटनी चाहिए उन्हें यह एहसास होना चाहिए कि अगर आप हमारे घर में आके हमारे हिंदू भाइयों का हमला कर सकते हैं तो हम हमारे घर में बैठ के तुमको बर्बाद कर सकते हैं माता की आ, आ, आज पाकिस्तान की यह हालत है कि विश्व लेवल पर कटोरा लेके मांग रहा है जिस दिन उसका पानी बंद होगा जिस दिन उसकी रोटी बंद होगी ना उस दिन उसका एहसास होगा कि मानवता के ऊपर हमला करने से क्या होता है उसने हिंदू भाइयों का नाम पूछकर जाति पूछकर जो झगड़ा उनको जो मार किया है उनको कलमा पढ़ने के लिए जो मजबूर किया था और उसको नहीं पढ़ पाया तो उनको मार दिया है यह उनके लिए एक अच्छा सबक है कि अगर तुम इस ढंग से करोगे तो हमारे पास बहुत सारे हथियार है सिंधु नदी का पानी रोकना तो पहली कदम है उसके आगे बहुत go back